अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। ये जो स्क्रीन पे आप वाटरफॉल आबशार देख रहे हैं, ये नूरी छम का आबशार है। मलका नूर जान के नाम से ये नूरी छम का नाम पड़ा और ये बहुत ही खूबसूरत है। पहले यहाँ से नीचे आता था, आस्ता आस्ता चट्टाने खिसकने की वजह से ये जो है काफ़ी पीछे और ड्रोन चला गया है। जब मलका नूर जहाँ शीशा लगा के और इसके सामने बैठ के अपने बाल सवारा करती थी, तकरीबन 300 साल पहले की बात है। जब ये शीशा लगाया होगा, पहाड़ी जो है नीचे से खिसकने की वजह से ये ऊपर हो गया और ये जगह काफ़ी नीचे हो गई है। और ये टूरिज़्म डिपार्टमेंट ने पिछले साल ही ये साफ़ किया क्योंकि इसके आगे झाड़ियाँ आ गई थी। खूबसूरत वाटरफॉल नूरी छम का हसीन मंजर पेश करता हुआ